वकअय्यिम मिन नबिय्यिन क़ातल मअहू रिब्बियून कसीर फमा वहनू लिमा असाबहुम फी सबीलिल्लाहि वमा दऊफू वमस्तकानू वल्लाहु युहिब्बुस्साबिरीन। बहुत से नबियों के हम रकाब होकर बहुत से अल्लाह वाले जिहाद कर चुके हैं। उन्हें भी अल्लाह की राह में तकलीफें पहुंची, लेकिन ना तो उन्होंने हिम्मत हारी और न सुस्त रहे और न दबे। अल्लाह सब्र करने वालों को ही चाहता है।